देखिए दोस्तों, आज मैंने अपने टमाटर के पौधे से पहला टमाटर तोड़ा है और ये जो टमाटर हैं ये मैंने कहीं से बीज नहीं खरीदे थे। जो घर के टमाटर होते हैं उन्हीं से मैंने टमाटर के प्लांट उगाए थे और इसका वीडियो भी डाला था मैंने चैनल पर। और काफ़ी सारे देखिए टमाटर अभी लगे हुए हैं और खूब बढ़िया से ये ग्रो हो गए हैं। तो अगर बीज भी नहीं है आपके पास तो जो घर में टमाटर होते हैं जो ज़्यादा पक जाता है उसको आप मिट्टी में डाल दीजिए काट के, तो आपके काफ़ी सारे प्लांट्स ग्रो हो जाते हैं टमाटर के और खूब अच्छे टमाटर लगते हैं।